आंध्र प्रदेश का एक कुत्ता इस वक्त खबरों में है और खबर भी ऐसी है जिसने सबको चौंका दिया है। आंध्र प्रदेश में एक कुत्ते के खिलाफ पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज करवाया गया है और उसे जल्द से जल्द गिरफ्तार करने की मांग भी की जा रही है। कुत्ते पर आरोप लगाया गया है कि उसने आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी के पोस्टर को फाड़ा है, जिसके बाद तेलुगु देशम पार्टी के एक कार्यकर्ता को कुत्ते की यह हरकत इतनी बुरी लग गई कि उन्होंने उसके खिलाफ शिकायत दर्ज करवा दी और पुलिस से वो मांग कर रहे हैं कि उस कुत्ते को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए। कुत्ते का सीएम जगन मोहन रेड्डी का पोस्टर फाड़ते हुए वीडियो भी सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है।